इथियोपिया में 12,000 साल बाद अचानक से ज्वालामुखी एक्टिव हो गया। ज्वालामुखी से निकलने वाला धुआं एवं ऐश 12 किलोमीटर की ऊंचाई तक आसमान में पहुंच गया, जिसके कारण उस रूट से जाने वाली सभी फ्लाइट्स को डाइवर्ट करना पड़ा। इंडिया में भी जल्द ही इसका असर देखने को मिलेगा। नॉर्थ इंडिया की तरफ भी यह धुआं आएगा और कुछ फ्लाइट्स को भी डाइवर्ट करना होगा। हालांकि ज्वालामुखी का फटना एक नेचुरल प्रोसेस है, परंतु इतनी मात्रा में धुआं एवं धूल निकलना सदैव नहीं होता है। इससे वातावरण पर असर पड़ना भी लगभग तय है। तेज हवाओं के चलने से इस धूल एवं धुएं का प्रभाव कुछ कम अवश्य हो सकता है।